हेलो गाइस, आप लोग कैसे हैं। आई होप आप लोग अच्छे होंगे। हमारे यूट्यूब चैनल कनक ऑफिशियल ब्लॉग पर आपका स्वागत है। आज मैं आप लोगों को बोटनी गले की कटिंग बताने जा रही हूँ। इसकी लेंथ है 4 इंचेस एंड विड्थ 4 इंचेस। आप अपने गले के अकॉर्डिंग रख सकते हैं। प्लीज़ आप लोग मेरे चैनल को सपोर्ट करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। थैंक यू।